إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين اللہ رب العالمین احکم الحاکمین خالق کل مالک کل مدبر الامور مصرف الکون فعال لما يريد وہ رب العالمین ہے خالق مالک رازق مدبر مصرف موت حیات عزت ذلت صحت بیماری نفع نقصان سب اس اکیلے کے ہاتھ میں ہے اور کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں فضیلت المفتی شیخ حفظہ اللہ تعالی بڑے مدلل انداز سے بیان فرما رہے تھے کاش کے مزید بھی پانچ دس منٹ وہ لے لیتے اور ہم ان کے بیان سے اچھے انداز سے مستفید ہوتے لیکن بہرحال میں جو چیز کہنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ ہمیں اس بات پر یقین کرنا ہے کہ میں اور آپ اپنی مرضی سے نہیں آئے اکیلے نے بھیجا اکیلے اکیلے آئے اکیلا بلاتا ہے ہم اکیلے اکیلے چلے جاتے ہیں اس میں کمال نہیں ہمارا ہمیں کمال حاصل کرنے کے لیے اکیلے کی ماننا پڑے گا خواہ ہم اکیلے کیوں نہ ہو جائیں اور اس کمال درجے کو حاصل کرنے والی جماعت ان کی فکر ان کی سوچ ان کا عقیدہ ان کا عمل ان کا ظاہر ان کا باطن وہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے کائنات میں جتنی بھی مخلوقات ہیں انسان اور جن ان میں افضل ترین مخلوقات انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام ہیں انبیاء کی جماعت وہ اکیلی جماعت ہے جو اللہ کے غضب کی آگ کو بجھانے کے لیے آئی ہے اور وہ اسی فکر میں اپنے آپ کو لگائے رکھتے ہیں تمام انبیاء اور خاص کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رب تعالیٰ نے جو میں نے مغرب کی نماز میں آیتیں تلاوت کی یہی چیز واضح کی کہ وہ دن آنے والا ہے جس میں ہر ایک کو اس کا اپنا کیا سامنا کرنا پڑے گا اچھائی ہے بڑا خوش ہوگا اللہ ہم سب کو اللہ کے رضا کے مطابق اچھائی کے کام کرنے کی توفیق دے برائی ہے تو پریشان ہوگا تمنا کرے گا لو ان بینہ بینہ و بینہ امدا بعیدا یہ برائیاں میرے سامنے کیوں آئیں
अल्लाह ने फरमाया कि अब अगर तुम्हें आखिरत की इज्जत चाहिए, दुनिया में भी इज्जत चाहिए, दुनिया में रिज़्क चाहिए, फरावानी चाहिए, सुकून और राहत चाहिए, बोल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी, अगर तुम्हें अल्लाह की मोहब्बत चाहिए तो मेरे नबी की पैरवी करो, युहिब्बुकुमुल्लाह, फिर अल्लाह ताला तुम्हें रोटी कपड़ा मकान क्या अल्लाह तुम्हें अपना महबूब बना देगा, वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, तुम्हें जिस वजह से तुम्हारा रिज़्क तंग हो जाता है, तुम्हारी ज़िंदगी तंग हो जाती है बीमारियाँ महंगाइयाँ और दीगर मसाइल का, उसकी वजह सिर्फ एक है, वो क्या, गुनाहों की कसरत, अल्लाह तुम्हारे सारे गुनाह माफ़ करेगा, क्यों, आपने अपने अंदर एक जज्बा पैदा किया, मैंने सिर्फ अल्लाह की बात माननी है, एक रसूलुल्लाह की बात माननी है, ला इलाहा इल्लल्लाह का दायरा मैंने अपने ऊपर लगा लिया है, अब इस दायरे से मैं किसी भी हालत में किसी तरह भी निकल नहीं सकता। और अंबिया की जमात, इन अल्लाह अस्तफा आदम व नूहा व आला इब्राहिम, ये जिन अल्लाह ने नाम लेकर, ये चुनिंदा जमात है, कोई माने या ना माने, किसी के मानने से इनके बुजुर्गी और बड़ाई में कमी नहीं, किसी के ना मानने से अल्लाह की उलूहियत में, नबियों के रिसालत में कोई कमजोरी नहीं, मानने वाला अपना भला कर रहा है, ना मानने वाला अपना नुकसान कर रहा है, मानने वाले को दुनिया की हर किस्म की फरावानी अल्लाह दे सकता है, और ना मानने वाले को अल्लाह ताला फिरौन नमरूद कारून अबू जहल अबू लहब की तरह उनको पकड़ भी सकता है। और फिर एक वाकया अल्लाह ने हमें जिक्र किया रिज़्क के हवाले से कि सईदा उम्मे मरियम रज़ी अल्लाहु अन्हुमा, उम्मे मरियम, मरियम अलैहिस्सलाम ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा, जब इमरान के पेट में हमल ठहरा, अल्लाह से रोने लग गई कि अल्लाह इन्नी नज़रतु लका मा फी बतनी मुहर्ररा, रिज़्क हासिल करने वाले सबसे बरगुजीदा हस्तियां अंबिया और अंबिया के नक्श कदम पर चलने वाले, खा वो मर्द हों या औरतें हों, कहने लगे अल्लाह ये पेट का बच्चा मैं तेरे राह में नजर मानती हूं, अल्लाह इसे कबूल फरमा। अब ये मैं और आप भी चाहते हैं कि हमारी औलाद हमारा घर बार हमारी जिंदगी का एक एक लम्हा अल्लाह के रिजा का हो, लेकिन कितनी खुशनसीब है उम्मे मरियम, अल्लाह कहते फतक़ब्बलहा रब्बुहा बिकबूलिन हसन, अल्लाह ने कबूल कर लिया, बेहतरीन कबूल कर लिया। और जब बच्ची पैदा हो गई मरियम अलैहिस्सलाम, रब्बिनी वज़अतुहा उनसा, ये तो लड़की आ गई, मुझे तो उम्मीद थी कि बेटा पैदा होगा, लेकिन अल्लाह इन्नी उईज़ुहा बिक, अब यह है रिज़्क, ये है रिज़्क, रिज़्क की कुंजी, रिज़्क की फरावानी। एक माँ अपने औलाद के लिए दुआ कर सकती है, अल्लाह से रो सकती है, जैसे कि किसी ने पूछा कि मैं अपने औलाद की तरबियत, सबसे बड़ा रिज़्क तो औलाद है, मैं इनकी तरबियत कितनी, उनकी उम्र होनी चाहिए कि मैं शुरू करूँ औलाद की तरबियत करने के लिए, औलाद की कितनी उम्र होनी चाहिए, तो उन्होंने जवाब में क्या कहा, औलाद तो औलाद, औलाद के पैदा होने से 20 साल पहले से उनकी तरबियत शुरू करो, पैदा होने से 20 साल पहले कौन है, खुद अपनी तरबियत करो, अपने आप को अंबिया के मिशन पर ढालो, उनकी सोच और फिक्र पैदा करो, अंबिया की सीरत और उनकी सूरत अल्लाह ने कुरान में और नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने सही अहादीस मुबारका में खोल खोल के बयान किया, जिस सीरत की जिस सूरत की हमें ज़रूरत है, जिसमें हमारी तरबियत और तालीम है, हमें दुनिया और आखरत की इज्जत और वसअतें हैं, वो सब अल्लाह ने बयान किया। लिहाजा जिस शख्स को कुरान से ताल्लुक नहीं है, कुरान फहमी नहीं है, कुरान का हक अदा नहीं करता, कुरान का हक अदा नहीं करता, वो शख्स वो खतरे में है, खा उसको उम्र नूह मिल जाए, दौलत कारून मिल जाए, फिरौन की हुकूमत मिल जाए, कुछ भी मिल जाए, वो खतरे में है, क्यों, उसके पास रब का कुरान नबी का फरमान, यह है रिज़्क की बंदिश के ज़राए, रिज़्क की बंदिश, वो रिज़्क
जो अल्लाह पसंद करता है, अल्लाह की रिजा है, अल्लाह की खुशनुदी है, वो रिज़िक अल्लाह ने अंबिया को दी और अंबिया के नक्श कदम पर चलने वाले उनको अल्लाह ने दी। और जो इससे रूगरदानी करता है, अकीदा दुरुस्त नहीं, अमल दुरुस्त नहीं, और उसके अखलाक दुरुस्त नहीं, किरदार दुरुस्त नहीं, अल्लाह अल्लाह के रसूल की पहचान नहीं, वमिन अन्नास मन युजादिलु फिल्लाह, ऐसे लोग आज आप देखें मीडिया पे आ रहे हैं, बड़े बड़े स्कॉलर अल्लाह के बारे में बहस कर रहे हैं, झगड़े कर रहे हैं। वमिन अन्नास मन युजादिलु फिल्लाह बगैर इल्म, इल्म नहीं है, इल्म क्या है, मा अनज़लल्लाह कुरान व हदीस, वो बेचारे रिज़्क से महरूम है। ठीक है, उनकी कारें होंगी, बैलेंस होंगे, बैंक बिल्डिंग होंगे, उनके पास बड़ी जिंदाबाद के नारे लगाने वाले होंगे, उनके मुखालिफिन के लिए मुर्दाबाद के नारे लगाने वाले होंगे, लेकिन हकीकत में ये बड़े बदकिस्मत लोग हैं, ये रिज़्क से महरूम है, जो रिज़्क अल्लाह के यहाँ पसंदीदा है। हाँ, अल्लाह के नापसंदीदा रिज़्क हो सकते हैं इनके पास बकसरत क्यों ना हो। तो सईदा उम्मे मरियम ने दुआ की, अल्लाह ने वो दुआ हमें बता दी कि अपने औलाद, अपनी जात, अपनी औलाद की फिक्र करनी है अल्लाह के हाँ इज्जत पाने से। अभी हम लोग अक्सरियत हम में से, अल्लाह ताला ये मस्जिद और इस मस्जिद के इंतजामिया जो फौत हो गए, जो जिंदा हैं, और जो लोग इस वक्त इस मस्जिद में इदारा कायम करके इसकी तरवीज के लिए, तरक्की के लिए मेहनत करते हैं, दामे दिरमे सुखने, अल्लाह उनकी ये मेहनतें कबूल फरमाए। कितने हैं आप माशाल्लाह इतनी नमाजी, सबके बच्चे यहीं आते हैं। अब एक सवाल है, मस्जिद में इज्जत मिलती है, यह है अंबिया का मरकज, यह है अंबिया का मिशन, यहां अंबिया की तालीम को तरवीज देने की कोशिश। अब आप में से जिनके बच्चे यहां नहीं आते, जो अपने माल से यहां पे तआवुन नहीं करते, उनसे एक सवाल है, हम यहां क्यों नहीं भेजते, मदारिस में क्यों नहीं भेजते अपने बच्चों को, हम चाहते हैं कि हमारे रिज़्क में फरावानी हो जाए, रिज़्क में तरक्की हो जाए। अच्छा जी, आपको ये जो दीगर स्कूल्स, कॉलेज, यूनिवर्सिटियां हैं, जिसके लिए हम अमेरिका लंदन तक के खाक छांटते हैं, वहां का तरक्की कहां तक है, जरा बता सकते हैं वहां की तरक्की? कहते हैं कि जी मां के पेट से मरीख या सूरज तक, बस यही है ना साइंसी तरक्की। ये डॉक्टर साहब बन गए, ये जना पायलट बन गए, इन्होंने साइंस पढ़ा, ये इन्होंने इंजीनियर पढ़ी। ठीक है जी, आप जो मर्जी कर लें, आसमान दुनिया तक आज तक कोई चैलेंजर, कोई कंप्यूटर ऐसा पैदा नहीं हो सकता जो आसमान दुनिया को छू सके, और मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपकी तरक्की को देखें, आप पहले आसमान पे गए या नहीं? दुनिया की किस यूनिवर्सिटी में आप गए, किस मुल्क में गए, किस यूनिवर्सिटी में, कौन सी डिग्री? अबू बकर के पास, उमर के पास, उस्मान के पास, अली के पास रजी अल्लाह ताला अन्हु मजमाईन, हसनैन, फातिमा ज़हरा, उम्महातुल मोमिनीन रजी अल्लाह अन्हु मजमाईन, उनकी तरक्की जरा देखें। पहला आसमान, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवां, छठा, सातवां, सिदरतुल मुंतहा, जिब्रील की तरक्की यहां से रुक गई, मोहम्मद रसूलुल्लाह से फरमाया कि आप और ऊपर चले, अरश पे नहीं गए, ये सही नहीं है कि आप अरश पे गए। ये तरक्की आपको सिर्फ मस्जिदों में मिलेगी, नमाज में मिलेगी, वगरना एक तरक्की मैं आपको मिसाल देता हूं। एक साहब आए मेरे पास, जी घर में एक चीज आई हुई है, तीन दिन से जा नहीं रही, बहुत परेशान है हम बहुत परेशान है, तीन दिन से मेरे पड़ोस में वो घर है। मैंने कहा क्या चीज है? कहते बस वो तीन दिन से आई हुई है। एक लड़का साथ था, भाई वो क्या है? कहते कुतिया जैसी है। अब ये जो यकीनी बात है कि ये भी तरक्की वाला इंसान है ना, मैंने सोचा अगर मैं ना गया इनके साथ, पता नहीं ये कहां कहां परेशान होंगे, मैं साथ चला गया। दरवाजा खोला, नया मकान था, दीमक की तीन लकीरें लगी हुई थी, दीमक की तीन लकीरें। कहने लगा ये है। मैंने कहा वो दिखाओ ना जो तीन दिन से आई हुई है, जा नहीं रही, आप परेशान हैं, यही है बेटा। वो कहां है कुतिया जैसी? यही है। उसको मैंने खुरुज के डस्टबिन में डाल दिया। मैंने कहा अभी भी है? कहते अब नहीं है। ये लो जी तरक्की है आपकी।
आयतुल कुर्सी नहीं पढ़ते, सूरह फातिहा नहीं पढ़ते, नमाज नहीं पढ़ते, अजकार सबाहिया मसाहिया जो रिज़िक की कुंजी है वो हम नहीं पढ़ते। अल्लाह से रात की तारीकी में 1 बजे 2 बजे 3 बजे 4 बजे, 4:15 पे अजान है ना आजकल, तो 4 बजे भी नहीं उठते। हाँ उस वक्त हम खर्राटे लेते हैं, रब ताला कहते हैं मेरे बंदो मेरे पास रिज़िक की कुंजियां, अभी आपको फैसल ने जो आयत सुनाई, तुम्हें परेशानी है, महंगाई है, बीमारी है, खौफ खतरे हैं, और तुम्हें जो है लोड शेडिंग है, पानी के मुश्किलात हैं, जरा उठो मैं देने के लिए आया हूं। हम उस वक्त खर्राटे ले रहे हैं, उस वक्त हम नहीं उठते। हाँ नमाज भी फजर की गई, फजर की 2 रकातें दुनिया व माफिया से बढ़कर, रिजिक है ना ये दुनिया व माफिया, इससे बढ़कर रब की रिजा, इन्नमा यतकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, अल्लाह ताला मुत्तकीन की बातें कबूल करता है, उनका अमाल कबूल करता है। और जब अल्लाह के यहां से कबूलियत आ गई, अब अल्लाह ताला फरिश्तों से कहता है तुम भी इससे मोहब्बत करो, फरिश्तों में भी इसकी कबूलियत चली गई। फिर अल्लाह रूए जमीन पर ऐलान करता है मेरे बंदो तुम भी इस आदमी को कबूल करो। अब क्या ऐसे आदमी का रिज़िक तंग होगा? नहीं, हम अपने रिज़िक को खुद लात मारते हैं। फजर की नमाज गई, इशराक तक का जो वक्त है ये रिज़िक की तकसीम का वक्त, उसको भी हमने लात मारी। हाँ 10, 11, 12, 1 बजे हम कहीं उठेंगे, अब जनाब फलाम को फोन करो, जी बेटा बीमार, बीवी बीमार, मैं बीमार, रिज़िक तंग। अच्छा भाई नमाजें पढ़ते हो? नहीं भाई, नमाजों का टाइम कहाँ है, बस आप हमें एक तरक्की दे दें कि शू कर दें, हमारी सेहत भी बहाल हो जाए और कारोबार भी बहाल हो जाए। नमाज, रोजा, कुरान, मसाजिद, उलमा, इनसे हमें कोई वास्ता नहीं, बस सेहत बहाल चाहिए और कारोबार बहाल चाहिए। ये हमारे कितनी गलत खाम ख्याली है। तो हजरत गिरामी, ये आज हमारी हालत है। हमारे बड़े बड़े वो जाकर कब्रों पे डंडे खाते हैं, खाते हैं कि नहीं? ये भी तरक्की है ना, ये भी वो उनको तो रिज़िक भाई, सदारत मिल गई, वजारत मिल गई, इमारत मिल गई, सब कुछ उनको मिल गया, लेकिन जो है वो डंडे उनको खाने पड़ते हैं। तो मेरे मोहतरम, जरा हमें रिज़िक की फरावानी के लिए अपने दिल से रुजू करना है, इस दिल के अंदर, और ये दिल बादशाह है, इस बादशाह के आज़ा हाथ पैर सर और आंखें कान जुबान, ये इसके आज़ा हैं, ये इसके रियत है, दिल बादशाह है। तो दिल में जो तकवा बैठेगा, रब ताला के जो है रिकाबत, और अल्लाह ताला मेरे तमाम मख़फ़ी उमूर पे मुत्तले है, यालमु मा तुवस्विसु बिही नफ्सु व नहनु अक़रबु इलैही मिन हब्लिल वरीद, तेरे दिल के एक एक धड़कन को और एक एक जो है ख्यालात को रब ताला अच्छी तरह जानता है, और तेरे करीब तेरे शहरक से भी ज्यादा करीब है। वालमु अन्नल्लाह यालमु मा फी अनफुसिकुम, तुम्हें ये बात पता होनी चाहिए कि रब ताला ही है जो तुम्हारे दिलों के राजों को भी जानता है। फहज़रू, उसके हुक्म के मुताबिक चलो और उसके गजब से बचो। और फिर यह भी जहन में आना चाहिए कि मेरे एक एक लम्हे का अल्लाह ताला मुझसे सवाल करेगा, फरमाया के लिए यसअल सादिकीन अन सिदकिहिम, सबसे बड़ी कामयाब जमात अंबिया, अल्लाह ताला उनसे भी पूछेगा तुमने अपनी सच्चाई के अंदर क्या कुछ जो है कमाल दिखाया। अल्लाह सच्चों से भी जब पूछ रहा है सूरह अहज़ाब में, तो फिर आप बताइए फिर मैं और आप किस खेत के मूली। अंबिया से भी अल्लाह ताला पूछेगा क्या किया, क्यों किया, कैसे किया। فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ, रिज़िक के लिए सबसे बड़ी कुंजी, अगर आपने अपने ताले खोल के रिज़िक की फरावानी चाहिए तो सबसे आला अफजल अतम अकमल रिज़िक कुरान, तौहीद, अकीदा, रिसालत, सहाबा रिज़वानुल्लाह मजमईन की मोहब्बत, अहले बैत की मोहब्बत, उम्महातुल मोमिनीन की मोहब्बत, और उनके नक्शे कदम पर अपने आप को डालो, खा आपके पेट पे 2 पत्थर बांधे हुए हों या 1 पत्थर बांधे हुए हों, 3-3 महीनों से घर में चूल्हा भी ना जले, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की मोहब्बत हमसे कभी ना छूटे। और फरमाया कि हम तुम्हारे एक एक उज़्र से सवाल करेंगे,
ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا تیرے کان آنکھ تیرے دل سب کے بارے میں سوال ہوگا حتیٰ کہ اللہ کہتا ہے کہ ثم لتسالن یومئذ عن النعیم تمہیں جو نعمتیں ملی ہوئی ہیں آنکھ یہ نعمت ہے کہ نہیں کان نعمت ہے زبان کیا کیا نعمتیں ہیں اللہ تعالیٰ کی ہم پر اور ہم اللہ کو کیا دے رہے ہیں ہمارے اوپر اس کی نعمتیں برس رہی ہیں اور ہم اس کے بدلے میں اپنے گناہ اوپر بھیج رہے ہیں کتنی عجیب سی بات ہے فرمایا کہ ثم لتسالن یومئذ عن النعیم ایک ایک نعمت تو تم سے سوال ہوگا لہذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم صحابی عبداللہ بن ابو ربیعہ المخزومی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ استقرض من النبی صلی اللہ علیہ وسلم 40,000 پیارے پیغمبر نے مجھ سے قرضہ لیا 40,000 فجاء مال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے فراوانی آئی فوراً مجھے واپس کر دیا اور ساتھ میں کیا کہا یہ ہے قرض لینا پڑے قرض جو ہے یہ مقراض ہے محبتوں کا تعلقات کو کاٹ دے دیتا ہے قرض لیکن ضرورت پڑنے پہ آپ لے بھی سکتے ہیں جب آپ کی نیت یہ ہے کہ جی میں نے فوری اس کو ادا کرنا ہے اگر قرض میرے اوپر ہے اور میں مر گیا تو پھر جو ہے میرا حساب مشکل ہوگا فرمایا کہ جب اللہ کے نبی نے قرض واپس کیا اب جو جملے کہے ہیں اللہ کے نبی کے وہ دیکھیے بارک اللہ لک فی اہلک و مالک انما جزاء سلف الحمد والادا اللہ آپ کو آپ کے مال میں آپ کے اہل و عیال میں برکتیں عطا فرمائے آپ نے مجھے قرض دیا میرا کام ہے وقت پہ ادا کر کے اللہ کا حمد ادا کرنا اور آپ کو وقت پہ ادا کرنا یہ جو ہے ہمیں اللہ کے نبی نے تعلیم دی کہ رزق کے اندر جو ہے ہمیں بہت زیادہ حساس رہنا ہے اللہ کہتا ہے کلو مما رزقکم اللہ حلالا طیبا آپ نے فکر آخرت کو سامنے رکھ کر کہ اللہ نے مجھ سے سوال کرنا ہے اگر میرے رزق میں حلال شامل نہ ہوا چلو جی حلال تو ہے مجھے پیاس لگی ہے مجھے ایک گلاس پانی کافی ہے یا دو کافی ہے تین میں 5-10 پی لیتا ہوں اب یہ حلال ہے کہ نہیں لیکن طیب ہوگا میرے لیے مناسب ہوگا میرا معدہ ہاں جی اس قابل ہے کہ اتنا روٹی میرے لیے ایک روٹی کافی ہے میں 4 کھا لیتا ہوں 6 کھا لیتا ہوں تو یہ جو ہے حلال تو ہے اگر حلال بھی ہے تو بھی میرے لیے طیب پاکیزہ میری صحت کے مطابق میرے جو ہے میرے لیے جو نقصان نہ ہو فرمایا کہ وَاتَّقُوا اللَّهَ اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے حکم کے مطابق پرہیز کی زندگی گزارو یہ ہے رزق فراوانی کا بہترین ذریعہ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ تمہارا دعویٰ ہے کہ میں مومن ہوں اور پھر بھی جو ہے رزق حاصل کرنے میں تم اللہ کے احکام کو سورہ نحل کے ابھی شیخ صاحب نے آپ سے تذکرہ کیا سورہ حجر سورہ نحل یہ سورتیں بہت اہم ہیں عقیدے کے اصلاح کے لیے اور عمل کے اصلاح کے لیے اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف انبیاء کا تعارف شیطان کا تعارف بڑے بہترین انداز سے بیان کیا تو فرمایا کہ وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنًا مُطْمَئِنًّا اللہ تمہیں ایک مثال بیان کرتا ہے ایک بستی کی حالت بیان کرتے ہیں بہت مطمئن انداز سے ان کے پاس یاتیہا رزقہا رغداً من کل مکان ہر طرف سے ان کو جو ہے رزق فراوانی سے ان کو جو ہے حاصل فکفرت بانعم اللہ رزق ہے دنیا ہے لیکن اللہ کے جو پسندیدہ چیز ہے وہ کیا ہے وہ ہے ایمان عمل صالح ایمان اللہ پر یقین اللہ کے حکم کے مطابق اور عمل صرف اللہ کے فرما برداری کا عمل انہوں نے یہ کام نہیں کیا رزق ان کو مل گیا لیکن فکفرت بانعم اللہ اللہ کی نعمتوں کا انکار کیا کفر کیا فاذاقہ اللہ لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون اب چونکہ یہ لوگ اپنی مرضی کی زندگی گزارنے لگ گئے بھائی اب ہمارا رزق ہم سے کون چھین سکتا ہے ہماری طاقت ہمارے عوامی طاقت ہماری کرسی ہماری فوج ہمارا یہ ہمارا وہ اللہ کا نام و نشان تک نہیں جان اب اللہ تعالیٰ نے ان کو بھوک اور خوف کا لباس ان کو چکھایا ان کے کرتوتوں کی وجہ سے وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ ان کے پاس رسول جب آئے فَكَذَّبُوا اب انہوں نے متحدہ مہاد بنا لیا ان کے اسمبلیاں ان کے جو ہے سارے کورٹس اور ان کے تمام
बड़े बड़े अकाबिरीन सब ने नबियों का इनकार किया, उनको जुतलाया, फअखज़हुमुल अज़ाब वहुम ज़ालिमून, उनके जुल्म की वजह से अल्लाह ने उनको अजाब में गिरफ्तार किया। फरमाया के फकुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, लोगो खाओ अल्लाह के दिए हुए में से, हलाल खाओ तय्यबा पाक, वश्कुरु नेमतल्लाह, अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करो, इनको तुम या ताबुदून, अगर तुम अल्लाह की इबादत करते हो। सैयदुना इब्न उमर रजी अल्लाह ताला अन्हुमा बयान करते हैं, सुनन इब्न माजा किताबुल फितन और शेख अल्बानी ने सिलसिला सहीह में भी इसको जिक्र किया है, कहते हैं कि मैं 10 सहाबा किराम के साथ मौजूद था। इब्न उमर रजी अल्लाह ताला अन्हुमा, कितने सहाबा हैं, उन सहाबा का नाम भी है, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, अब्दुर्रहमान बिन औफ, इब्ने मसूद, मुआज बिन जबल, हुज़ैबा बिन यमन, अबू सईद खुदरी, ये मुहाजरीन की 10 जमात अल्लाह के नबी तशरीफ लाए। फरमाया कि या माशर अल मुहाजरीन खम्सु खिसाल इन तुलीतुम बिहिन्ना वाऊज़ु बिल्लाह अन तुद्रिकुहुन्ना, मुहाजरीन की जमात आप लोग बैठे हैं, बड़ा आपका मकाम है, आपने अपने जानों को हथेलियों पर रख के हिजरतें की, लेकिन 5 बीमारियां अगर तुम्हारे अंदर आ गई तो बड़ा खतरनाक बीमारियां हैं, अऊज़ु बिल्लाह, प्यारे पैगंबर फरमाते हैं मैं अल्लाह के पनाह में आता हूं कि वो बीमारियां तुम्हारे अंदर आ जाएं, ये तुम उनको पालो। नंबर 1, लबतज़र अल-फाहिशा फ़ौक़ौमिन क़द हत्ता युअलनु बिहा, जब ज़िनाकारी के फोहश गोई फोहश हरकात आम हो जाएंगे किसी कौम में और वो बरमला इसको करेंगे और कोई रोक टोक, रोकना टोकना, ये जाती उमूर में तदखुल शुमार होगा, वो जाकर कोर्ट में केस करेंगे और आप हार जाएंगे, अमर बिल मारूफ करने वाले नहीं अल मुनकर करने वाले वो जीत जाएंगे। आपने पिछले दिनों पढ़ा होगा, मैं बड़े बड़े बैनर पढ़ता था, पाकिस्तान रहेगा तंदुरुस्त तो तवाना, आ गया है खवातीन का जमाना, पढ़ा कि नहीं, याद है आप लोगों को, मुझे याद है, बैनर लगे होते थे, रोडों पे लिखा होता था, आ गया, अब जो है ख्वातीन को कौन छेड़े, वो जो चाहें करें, अल्लाह ने तो उनको कहा कि जी इनको अपने हुदूद में रखो, अब हमारे मकलों के अकल, मर्दों के अकलों पे पड़ गया पर्दा और ख्वातीन आ गई बाजार में बेपर्दा। फरमाया जब ये हालत हो जाएगी उनके अंदर ताउन कैंसर फैल जाएगा, वो बीमारियां आएंगी जो पहले कभी नहीं थी। नंबर 2, लम यनकुस अल-मिकयाल वल-मीज़ान, ये नाप तोल में कमी करेंगे, देने का तराजू और लेने का और, लेने के लिए और अंदाज से, देने के लिए और अंदाज से, जब ये हाँ होगा इल्ला उखुज़ु बिस्सिनीन, अल्लाह इन पे कहत साली डालेगा, महंगाई, वह शिद्दतिल मुना, जिंदगी तंग हो जाएगी, वह जौरी सुल्तान, हुक्मरान भी जालिम आएंगे, हुक्मरान जालिम आने की वजह कौन, हम तो उनको कहते हैं ये जी बस बैठे जी तबसरे, भाई अपना सोचो हम क्या कर रहे हैं। नंबर 3, वलम यमनउ ज़कात अमवालिहिम, मालों का ज़कात नहीं देंगे, अल्लाह ताला उसकी सजा क्या देगा, इल्ला मुनिउल क़ुत्र मिनस समा, आसमान की बारिश बंद हो जाएगी, इल्ला मुनिउ अल क़ुत्र मिनस समा, आसमान से कतरे टपकना बंद हो जाएंगे, वलौलल बहाइमु लम युमतरू, ये जो बारिशें हो रही हैं ये जानवरों और दूध पीते बच्चों की वजह से हो रही हैं, मेरे और आपकी नमाजें पता किस खाते में, अभी शेख साहब ने बताया कि हम कौन सी नमाज पढ़ते हैं। फरमाया वलम यनकुसु अहद अल्लाह व अहद रसूली, हम मुश्तरका मुत्तफिक तौर पर, अभी मिल्क बैंक बना ठीक है जी, और क्या बना, औरतों को क्या है वो मैराथन रेस, मैराथन रेस क्या चीज है ये मैराथन रेस, ये सारे कानूनी कार्रवाइयां, इनको कानूनी हुकूक मिलते जा रहे हैं, जब तुम बढ़ चढ़ के अल्लाह के वादे को तोड़ेंगे, रसूलुल्लाह के वादे को तोड़ेंगे, मस्जिदों को भी आबाद करेंगे, दीनी इदारों को भी आबाद करेंगे, इल्ला सल्लल्लाहु अलैहि अदू मिन गैरिहिम, अल्लाह बाहर से दुश्मन तुम्हारे ऊपर मुसल्लत करेगा और फिर तुम्हारे मुल्क की सारी बरकतें वो समेट के ले जाएंगे। नंबर 5, वमा लम तहकुम अइमतुहुम बिकिताबिल्लाह, रिज़्क आकर तंग हो रही है, लोड शेडिंग पाकिस्तान, बाद लोग कहते हैं सूरह रहमान को पढ़ते जाओ और पाकिस्तान को देखते जाओ, सूरह रहमान की बेहतरीन तफसीर पाकिस्तान है, कौन सी, यहाँ पे नहरें ठीक है जी, पंजाब, और यहाँ पे समंदर,
यहाँ पे मोतदिल फजा, ठीक है जी, हर फरावानी, सिर्फ हम अगर अच्छे हो जाएं, अल्लाह हमें हुक्मरान भी अच्छा दे, अल्लाहुम्मा अरज़ुक़ना अइमतन सालिहीन, और फिर जो है हमारे तमाम मसाइल अल्लाह के हुक्म से हल हो जाएं। हुक्मरान किताबुल्लाह के मुताबिक फैसले नहीं करेंगे, अल्लाह इनको आपस में लड़ा डालेगा दिन ब दिन, नए फिरके, नई पार्टियां, नए ग्रुप, और फिर उनकी लड़ाई। अल्लाह ताला हम सबको माफ फरमाए। और फिर प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुसनद अहमद में सईदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला कहती हैं, एक सहाबी तशरीफ लाए प्यारे पैगंबर के सामने, कहा या रसूलल्लाह इन अली ममलूकीन, प्यारे पैगंबर मेरे नौकर चाकर गुलाम बहुत हैं, युकज़्ज़िबूननी व यखूनूननी, वो सारे मुझसे झूठ बोलते हैं और खयानत बहुत करते हैं। जरा देखें हमारे साथ भी ऐसा होता है, हमारे नौकर चाकर, हमारे मुंशी, हमारे वगैरह वगैरह। वह अज़रिबुहुम व अश्तुमुहुम, मैं भी इंसान हूं, मैं तंग आता हूं तो उनको मारता भी हूं, मैं उनको गाली भी देता हूं। फकैसाना मिनहुम, क़यामत के रोज मेरा उनके साथ क्या मामला होगा। अल्लाह अकबर, फिक्र आखिरत। प्यारे पैगंबर ने क्या फरमाया, युहसबु मा खानू व असौक व कज़बू, आपसे जो उन्होंने खयानतें की हैं, आपकी नाफरमानियां की हैं, आपको आपके साथ झूठ बोला है, ये भी तोला जाएगा, उसका भी हिसाब होगा। वह इकाब का इयाहुम, आपने जो उनको सजाएं दी उसका भी हिसाब होगा। फाइनकान इकाब का इयाहुम बेआदत जुनूबिहिम बेकद्र जुनूबिहिम, अगर आपकी सजा जो आपने उनको दी उनके जराइम के बिल्कुल बराबर हुआ, कान फजलन लक, तो फिर ये अल्लाह का आप पर फजल होगा कि आपके सजा बढ़ नहीं गया, बराबर साबर हो गया। वह इनकान अहकाब का या हूं फौक जुनूबिहिम, उनके जराइम कम हो, आपकी सजा ज्यादा हो, उक्तुसलहुम मिनकल फजल लजी मा बकी क़िबलात, फिर जो आपने ज्यादा उनको सजा दिए उसका उनसे उनके लिए किसास लिया जाएगा, आपसे किसास लिया जाएगा। अंदाजा कीजिए, फजाल रजुल यबकी, अब सहाबी रसूल है रोने लग गए, हमें तो रोना नहीं आता, सहाबी को रोना आता था, और ये रोना वल्लाह या इबाद अल्लाह, अल्लाह के बंदो यकीन करो, ये चार रकाती नमाज इशा की, तीन रकाती नमाज मगरिब की, नफल फर्ज एक, ये सब का मकसद क्या है, सिर्फ रोना। इल्लम तबकू फतबा काओ, अगर अल्लाह से कुछ लेना है, ईमान अमल साले तकवा परहेजगारी रिज़्क औलाद बीवी बच्चे जो भी लेना है, तो अगर रोना नहीं आता ना, चेहरा तो कम से कम रोने वाला बनाओ। अब हमने चेहरों की जो है वो सफाई करके, हमारी तरफ से तो सफाई है, लेकिन ये तकब्बुर है अल्लाह के सामने अपनी बड़ाई कि तूने मुझे मर्द क्यों बनाया, ये देखना मैं कैसे। औरतें कहती है तूने मुझे औरत बनाया, मैं नहीं, मैं जो है मर्दों से भी आगे बढ़ना चाहती हूं। तो ये जरा सोचें, अब वो आदमी सहाबी रसूल रज़ी अल्लाहु अन्हु, जाल रजुल यबकी बैने यदे रसूल व यहतिफ, चीखे मार मार के वो रो रहा है। फकाल रसूल सल्लम मालहू ला यकरा किताब अल्लाह, इनको क्या है, ये अल्लाह का कुरान नहीं पढ़ता। हर सहाबी कुरान पढ़ता है, हर सहाबी कुरान पढ़ता है, और जो पढ़ता है अच्छे से अच्छा, कुरान के हुकूक पांच है ना, अहसनुल दावा, दूसरा अहसनुल फहम, तीसरा अहसनुल हिफ्ज़, चौथा अहसनुल अमल, पांचवा अहसनुल अद्दावा व तालीम। देखिए आपके पास ये पंजाब से जमात आई हुई, अल्लाह ताला इनकी मेहनतें कबूल फरमाए, क्यों आए आप और हमको दावत और तालीम के रास्ते में एक दूसरे को एहसास दिलाने के लिए कि ये दावत और तालीम भी बहुत बड़ा काम है, जिसे आप हम छोड़ बैठे हैं, और जिसकी वजह से जो है शिर्क कुफर बेदीनी बदअकीदगी बदअमली इल्हाद इर्तिदाद आज आम होता जा रहा है। तो ये जो है अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ये कुरान नहीं पढ़ता। कुरान क्या कहते हैं, सूरह अंबिया की आयत, وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ, हम क़यामत के रोज इंसाफ के तराजू कायम करेंगे, فَلَا يُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا, किसी पे जर्रा भी जुल्म नहीं होगा, وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا, किसी के पास राय के दाने के बराबर भी अच्छाई या बुराई है हम उसे हासिल करेंगे, वकफा बिन हासिबीन, और हम हिसाब लेने वाले अकेले काफी हैं। तो मैं वक्त ज्यादा ले बैठा हूँ, मैं दुआ करता हूँ अल्लाह ताला हमें
किताब सुनने की तरफ रुजू करने की तौफीक अता फरमाए, हमें अपने अजाब से बचाए। اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا باسماعنا وابصارنا وقواتنا ما احييتنا اللهم اجعله الوارث منا اللهم اجعل سارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على خير خلقه